أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. سورة الطلاق جس کی اکثر آیاتیں ہے، سورہ جملہ 18 آیتوں پر مشتمل، ان میں سے کوئی 14 آیتیں تقریباً، یعنی سورہ کا سب سے بڑا حصہ طلاق اور اس کے چند مسائل سے متعلق ہے. سورہ بقرہ میں کچھ اختصار کے ساتھ چند مسائل ہیں، سورہ نساء میں مستقل آدمیوں کے لیے عورتوں سے جڑے ہوئے مسائل کا تذکرہ، یا مسلم عورتوں کے لیے مردوں کے ساتھ جڑے ہوئے مسائل، ازدواجی زندگی سے لے کر موت تک، بلکہ موت کے بعد بھی پیدا ہونے والے مسائل کی تفصیل سورہ نساء میں ہے. اس میں بھی مسائل، ایک مرد کا تعلق عورت کے ساتھ جب ہونے کے بعد کئی ایک مسائل میں سے چند مسائل اور پیدا ہوتے ہیں، ازدواجی رشتے کو باقی رکھنے کے، ازدواجی رشتے کو ختم کرنے کے. ازدواجی رشتے کو ختم کرنے کا نام ہے طلاق. لفظ معنی خود آپ کہیں طلاق کے چھوڑ دینا، قید و بند سے آزاد کر دینا، جو اسلامی شرعی قانون سے جو بندھن باندھا گیا تھا اس کو کھول دیں، اس کو چھوڑ دیں. حجۃ الوداع میں من جملہ ہدایات کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ان مسائل کے اوپر بھی وضاحت تفصیل پیش کی. ان میں سے بنیادی طور پر جو ایک چیز پیش کی آپ نے، ایوہ الناس اتقوا اللہ فی النساء فاستحللتموہن بکلمۃ اللہ، عورتوں کو مردوں کے لیے، مردوں کو عورتوں کے لیے بنایا تو گیا ہے، لیکن سارے مرد اللہ کے، ساری عورتیں اللہ کی، سارے مرد اللہ کے بندے، ساری عورتیں اللہ کی بندیاں. اللہ کے حکم سے ایک دوسرے کے رشتے کے ذریعے سے یہ حلال ہے. فاستحللتموہن بکلمۃ اللہ لہذا اتقوا اللہ فی النساء، مسلمانوں کو خطاب کرتے ہوئے حکم فرمایا، جو قرآن کی وضاحت اور تفصیل ہی ہے. ہر ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم قرآنی کسی نہ کسی حکم کی وضاحت اور تفصیل ہے. اسی لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بعد وفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض صحابہ نے جاننا چاہا کہ کیا کوئی اور خاص عادات و اطوار، صفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو گھریلو زندگی وغیرہ سے متعلق ہوں، ہم صحابہ تک نہ پہنچے ہوں، اس سے وقفیت حاصل کی جائے. اس غرض سے پہنچ کر سوال ہوا تو آپ نے یہی جواب دیا، کیا تم لوگوں نے قرآن نہیں پڑھا؟ صحابہ سے فرمایا، وہ صحابہ رضی اللہ عنہ کی معلمات بھی تھے، معلمات بھی تھیں، جو قرآن ہے وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہیں، عادات ہیں.
तो गया आपका हर इरशाद और हर अमल, सब कुछ कुरान की वजाहत तफसील की। आपने फरमाया कि देखो एक औरत तुम्हारे लिए जो हलाल हुई है अल्लाह ताला के हुक्म से, मैंने अल्लाह ताला ने हलाल करार दिया, तो वह रिश्ते में बंधी गई हो अल्लाह के हुक्म से। अब रिश्ते से निकलोगी भी तो अल्लाह के हुक्म से, बताए हुए तरीके से। इसलिए कुरान इन मसाइल का एहतमाम किया है। अहले इल्म के पास हर सूरे के एक से ज़ायद नाम है मुनासिब से। सूरे निसा बड़ी सूरा है, बड़ा सूरा है, उसको अरबी सूरतुल निसा अल कुबरा कहते हैं, इसको सूरतुल निसा अल खसरा खसीर से होता कम छोटा, छोटा सूरे निसा है, चूँकि औरतों से मुतालक मसाइल। तो गोया एक मुसलमान की ज़िंदगी का हर पहलू शरीयत से बंधा हुआ है, हुक्म खुदाबंदी से बंधा हुआ जुड़ा हुआ है। मुसलमान का हर पहलू हर फिक्र शरीयत के साथ, अल्लाह के हुक्म के साथ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े के साथ जोड़े रखने का नाम इस्लाम की तामील है और तकमील है। जो ज़रूरत थी अल्लाह ताला ने बाकी रखा, सिर्फ 18 आयतें बाकी रह गई सूरह तलाक की, वरना जिसके मुतालक तो वजाहत है सूरह बकरा से बढ़िया बड़ी सूरत थी है। सूरह तलाक इतना बड़ा सूरा था, जो चीज़ें समझाना था बताना था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया, अल्लाह ने सहाबा को बतलाए। माँ नन सख मिन आयत ना मुनसिया नाति बैर मिना, जिस चीज़ को हम निकाल देना चाहते हैं तो उस चीज़ को हम पैगम्बर अलैहिस्सलाम के सीने से भी निकाल देते हैं, जब उनसे निकलती है तो सहाबा के सीने से भी निकाल देते हैं। ये अमल चलता रहा 23 साल वही के ज़माने में, ज़माने नबूवत में, उसके बाद इतना बाकी रख दिया गया क़यामत तक के लिए। ये अल्लाह ताला की आखिरी किताब है, इसी के ऊपर अमल पैरा रहना है, सारे मसाइल का जोड़ इसके अंदर, हल इसके अंदर पेश। तो चंद चीज़ें जो सूरह बकरा में नहीं हैं, उन मज़ीद इन चीज़ों की वजाहत इस सूरह के अंदर है। सूरह बकरा में और सूरह निसा में जिन चीज़ों का तस्करा नहीं है और जो ज़रूरत है उनकी वजाहत यहाँ पर है। चुनांचे खिताब सूरह की इब्तदा में ऐ नबी, कुरान के सारी चीज़ों का खिताब बवास्ते पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत के लिए, ऐ नबी आप अपनी उम्मतियों से यानी मुसलमानों से ये कह दीजिए कि ऐ मुसलमानों, अगर तुम औरतों को तलाक देते हो, अगर तुम औरतों को तलाक देते हो यानी छोड़ना चाहते हो, छोड़ देते हो, तलाक देना जायज़ है। दीन इस्लाम में जायज़ चीज़ों में, तमाम जायज़ चीज़ों में, पूरी शरीयत की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नापसंदीदा अगर कोई चीज़ है तो तलाक है। यानी रिश्ते का ताल्लुक जब बंधा गया तो आखिर सांस तक उसको बाकी रखना और बाकी रखने की जद्दोजहद करना, तलखियाँ पैदा होती हैं उन तलखियों को ख़त्म करना और उसके अंदर दुश्वारी बनती है तो उसके अंदर सब्र वाला पहलू पैदा कर इख्तियार करना। कल की तफसीर में जो साबिका सूरे का इख्तितामी हिस्सा था उसके अंदर इस जैसे पहलू के बारे में भी एक इशारा था, उससे इस सूरे को जोड़ दिया गया। फ़त्तखुल्ला मस्तता तुम वस्मा आती हु अनफिकू, ये कहकर ज़ालिकुम खैरुल्लकुम लिअन्फुसिकुम, और फिर उसके ऊपर वाली आयत में जिक्र था फाफू अनहुम फाफू वस्फहू, इस दिवाली ज़िंदगी घरेलू मसाइल से मुतालिक तज़किरा था। इन तमाम खराबियों तुम्हारे गुस्से के बावजूद या ऐसे अमल तुम्हारे बच्चों की तरफ से या तुम्हारी औरतों की तरफ से जो हो गए
जो तुम्हारे ईमान के लिए ख़तरा थे और वो ख़तरा बन सकते हैं जिस पर तुम एहतियात बरतो, लेकिन उसके बाद तुम इतने गज़बनाक ना हो जाओ कि उनसे हसद करने लगो, उनको डांटने डपटने में ज़्यादा गुस्सा करो, हमेशा के लिए नफरत पैदा करो। तुम्हारा रब तुमको भी माफ़ करता है, तुम भी माफ़ करने की दरगुजर करने की आदत पैदा करो। ये जिक्र किया गया तलाक तलखियों का आखिरी नतीजा होता है आपस में। जब नतीजा होता है तो इस तलाक वाले मसाइल से भी इंसान हद से आगे निकलने की कोशिश करता है। ताकीद की गई जैसा कि जिक्र आएगा, अल्लाह के मुकर्रर करदा हुदूद से हरगिज़ आगे ना बढ़े। इस सिलसिले के अंदर भी वह उस रिश्ते में तरीक़े के साथ, ढंग के साथ, शरई नहज के साथ बाकी रहना, ये भी ईमान। कई ईमान अपना ख़राब कर लेना पाओ। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुसलमानों से फरमा दीजिए कि अगर तुम औरतों को तलाक देते हो तो दो तलाक जब तलाक देते हो तो लिद्दती हिन्ना, उनके इद्दत को मलहूज रखते हुए, उनको इद्दत गुजारने का लिहाज पास लिहाज रखते हुए दो। तलाक के बाद औरत को तलाक के बाद शौहर के रिश्ते से, बंधन से औरत आज़ाद हो जाती है। ये आज़ादी एक हद तक अभी महदूद रहती है, एक मुद्दत तक। उस मुद्दत का नाम है इद्दत, अदद से इद्दत, अरबी का लफ्ज़ है अदद से इद्दत। सूरह बकरा में जैसे जिक्र है, किसी का शौहर मर जाए तो औरत 4 महीने 10 दिन की इद्दत गुजारी, यानी मुद्दत गुजारी, 4 महीने 10 दिन का अदद की तामील और तकमील करेगी। अगर तलाक हो जाए, ये भी सूरह बकरा में है, सलासता खुरू, 3 खुरू तक वो इद्दत यानी मुद्दत गुजारेगी, जिसको सादे सीधे अल्फाज में तर्जुमा 3 महीनों तक। लेकिन खुरू के इसमें वजाहत हमारे पास अहनाफ के पास इद्दत का इत्तेफाक होता है कि तलाक़ के बाद तलाक देना सुन्नत है औरत के बाकी के दिनों में। औरतों के लिए एक निज़ाम बना हुआ है कुदरत की तरफ से, जिसको हम उर्दू में नापाकी के अय्याम कहते हैं, शायद अंग्रेज़ी में पीरियड्स का नाम देते हैं उसको। ये औरतों के पास मुकर्रर रहते हैं, ये उनकी आदत में रहता है, हर महीना 3 दिन से लेकर अच्छी सेहतमंद औरत के लिए 3 दिन, फिर किसी के लिए आदत होती है किसी से 5, 6, 7, 8, आखिरी हद है 10 दिन की। और जब तक ये कैफियत औरत के अंदर है, वो माँ बनने की सलाहियत रखती है, और जब ये कैफियत ख़त्म हो जाती है, उसके मुताल्लिक भी अगली आयतों में तफसील आएगी, वो माँ नहीं बन सकती। वो एक कुदरत का एक निज़ाम है। तो तलाक देने के बाद ऐसे 3 मरहले गुजरना जो अय्याम के कहते हैं, नापाकी के दिनों के कहते हैं, ऐसे 3 मरहले गुजरने, उसका नाम है इद्दत। तलाक के बाद, इसका मतलब है कि शौहर जिंदा है, बीवी जिंदा है। शौहर मर जाता है तो उसके मसाइल 1-2 आयतों पर तफसील से आएंगे, जो तलाक के बाद पैदा होने वाले मसाइल की तफसील आएगी। यह सिर्फ तलाक देने से मुतालक हुक्म खुदाबंदी की तामील व तकमील के मुतालक है। तो हनफियों के पास, अहनाफ के पास, हमारे पास वो नापाकी के दिन जो हैं, ऐसे 3 मरहले गुजरना, इसका नाम है इद्दत। अब दूसरे मरहले दूसरों के पास की वजाहत की तफसील की हमें ज़रूरत नहीं, वो 20 मसाइल हैं उसमें। तो गोया तलाक होंगी
वो नापाकी के दिन शुरू होने से पहले उसको पाकी के अय्याम का नाम दिया गया है। अगर किसी औरत को 5 दिन की आदत है तो महीने में 25 दिन पाकी के दिन, 10 दिन की आदत है नापाकी के तो उसको 20 दिन उसको पाकी के, 3 दिन की आदत है तो बख्या 27 दिन, अगर महीना 29 का है तो फिर उसके बाद 26 दिन उसके लिए पाकी के कहलाते हैं, माँ बाकी नापाकी के कहलाते हैं, जिसके अंदर मसाइल अलग हैं। नमाज पूरी तरह माँ पर उनके लिए, फिर पाक होने के बाद उसको दोहराना भी नहीं। अलबत्ता रोज़ा नहीं रखना है, रोज़े की ख़ज़ा है, अगर रमज़ान में कैफियत होती है। वो मसाइल की तफसील यहाँ पर नहीं है जो दूसरी जगह है, यहाँ सिर्फ तलाक से पैदा हो जाने वाली कैफियत से मुतालक उसके मुतालक आकाम देना है। इद्दत का ख्याल रखकर दो, यानी इद्दत शुरू होने से पहले तुम तलाक को बाकी के दिनों में, यही सुन्नत मसनून शरई तरीक़ा है। अगर नापाकी के दिनों में देता है तो तलाक तो पड़ती है, उसके अंदर बेहतर तरीके बताए गए, उस तलाक से पलट जाओ फिर बाकी के दिनों में दो। अगर नहीं पलटता है तो तलाक तो वाक़ होती है, गुनाहगार है, अमल तो हो जाता है। किसी की छुरी चुराना, कोई भी चोरी इस्लामी रियायत में ना जाए, बोलो भी फर्ज। कोई शख्स एक छुरी चुरा कर रखा, उस चुराई हुई चीज़ से अपने मुर्गे को ज़ुबा करता है, मुर्गे तो ज़ुबा हो जाए, छुरी तो उसकी ना जाए तो उससे कोई फर्क नहीं। तो वो यहाँ नापाकी के दिनों में तलाक दे देता है तो तलाक तो पड़ जाती है, गैर मसनून गैर शरई तरीक़ा इख्तियार किया, बात तो हो जाती है, फैसले जारी हो जाते हैं, उसके अंदर औरत के लिए मसाइल बढ़ जाते हैं। नापाकी के देने के बाद फिर वो ज़माना इद्दत का नहीं कहलाता, फिर उसके बाकी के दिन आना फिर शुरू होना। तो गोया कि औरत को जो कैद व बंद है, तलाक होने के बावजूद भी एक मुद्दत तक इसी के ज़ेर निगरानी रहना है, पूरी तरह आज़ादी मिलती नहीं, वो जा नहीं सकती, तो गोया उसको महबूस रखना, फिर उसके बाद में पैदा होने वाले उसके लिए मसाइल और सहूलतों के लिए दुश्वारी पैदा करना, इससे कुरान मना करता है, शरीयत मना करता है। तो बात यह हुई कि पाकी के दिनों में तुम तलाक दो, ताकि उसके बाद जब नापाकी के दिन शुरू होंगे तो 3 मरहले। ये हुक्म है हुक्म की तामील करना, ये हुक्म है हुक्म की तामील करना है। हिकमत समझ में आती है सोचने पर कि जब जब ये आदत औरत को रहती है तो समझो कि उसका रहम बच्चेदानी में बच्चे का खरार नहीं हुआ है। ऐसे 3 मरहले गुजरते हैं तो पूरी तरह ये इत्मीनान हो जाएगा कि तलाक देने वाले शौहर का बच्चा उसकी बीवी के पेट में मौजूद नहीं है। अब वो पूरी तरह उसका रहम बच्चेदानी किसी बच्चे से पूरी तरह पाक है, अब दूसरे के लिए हलाल है। ये हिकमत समझ में आती है, समझो तो यही हिकमत है। लेकिन अगर ये कैफियत ही ख़त्म हो जाए, बाद में आने वाले मसाइल में आएगा, जिसको हमारे अभी में आयशा कहते हैं मायूस, एक मायूस औरत जो उसने आदत से ख़त्म हो गई, तो अब वो मरहला बाकी नहीं रहा, मियाँ बीवी के ताल्लुकात के बावजूद भी बच्चे का करार पाना बाकी ही नहीं रहा, फिर भी अगर तलाक हो जाती है तो भी उसके लिए यही आकाम है। ऐसे 3 पीरियड्स गुजारेंगी नापाकी के दिनों में। अब इंसान ये ना पूछे कि अब इसमें क्या हिकमत रही, बस हुक्म खुदाबंदी की तामील, शरीयत के अहकाम को ताबूती कहलाता है, यानी इबादत समझकर, इबादत मानकर, हुक्म मानकर, बस हुक्म में उसकी इत्तबा करना। ये सोचना नहीं कि 1 रकात के अंदर नमाज के 1 रकात में रुकू 1-2 सजदे क्यों, शरीयत करार पाया है हुक्म में बस करना।
حکمتیں نکالتے ہیں بتاتے ہیں, وہ تاویلات ناپسندیدہ وقت یا طور پر مطمئن ہونے کے لیے, دو سجدے ہیں تو ایک سجدہ اس کے لیے, ایک سجدہ اس کے لیے, کوئی یہ بتاتا ہے تو کوئی یہ بتاتا ہے, پہلا سجدہ اللہ کے حکم کی تعمیل کے لیے, دوسرا سجدہ شیطان کو رسوا کرنے کے لیے. بعض اہل علم حکمت نکال کر بتائی اور ہم سنے تو ہم کو بڑا اطمینان ملا. پھر دوسرے حضرت نے کہا کہ نہیں, پہلا سجدہ اس بات کا اقرار کہ اے اللہ تعالیٰ تو نے ہم کو اسی زمین سے پیدا کیا ہے, دوسرا سجدہ اس واسطے کہ اے اللہ تعالیٰ پھر ہم کو اسی زمین کے اندر دفن ہونا ہے. تو پھر بات کہاں سے وقتی تو سمجھ میں آتی, تو پھر اس زمین سے اٹھنے کا تذکرہ کہاں گیا؟ اگر اس لحاظ سے اگر سوچے تو تین سجدے ہونا چاہیے, ہماری سمجھ سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں. حکم خداوندی کی تعمیل, شریعت کے ہر حکم کو حکم مان کر کر گزرنا, الغرض اس کے اندر بھی طلاق دینے کے سلسلے میں اللہ نے فرمایا کہ اس عدت کو ملحوظ رکھو, وہ احصل عدت, اے مردو تم بھی اس عدت کو گنتی کرتے چلو. اور عورت کرے گی, لیکن عورت کے اندر ایک فطرت قدرت میں قرآن نے ایک سے زائد جگہ بتایا بھول ہوا کرتی ہے, لہذا اس میں دونوں پارٹیوں کو شوہر کو اور بیوی کو بھی عدت کا خیال رکھیے. لہذا حکم اللہ تعالیٰ نے مردوں سے خطاب کر کے دیا جبکہ مسئلہ عورتوں کا ہے. واتقوا اللہ ربکم, یہ احکام خداوندی ہیں, اللہ تعالیٰ کے حکم کو حکم مان کر اتباع پر مبرداری کرنے میں خوف خداوندی ملحوظ رہے, اس کو اپنی عادت, خواہشات, اپنے ذہن, اپنے دل کی مرضی اس کے اوپر نہ چلائیں. شریعت کا ہر حکم کے بارے میں قرآن نے یہ بھی مسئلہ دے دیا, ما کان لہم الخیرۃ من امرہم, فیصلہ رب, فیصلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہو جائے تب مومن کو اس میں کسی قسم کا اختیار نہیں, اختیار اللہ تعالیٰ کا اور بندہ اللہ تعالیٰ کا, اپنے معبود, اپنے خالق, اپنے مالک کی اتباع کرنا, اسی کا نام ایمان ہے, اسلام ہے. تو جب ہو جانے کے بعد طلاق ہو گئی, اس کے باوجود بھی عورت کو تاکید کرتی گئی, مردوں کو حکم دیا گیا کہ طلاق ہو گئی بس اس بنیاد کے اوپر تم ان عورتوں کو اپنے گھروں سے مت نکالو, یہ شریعت کا حق ہے, اللہ کا حکم ہے. تو گویا طلاق کے ہو جانے کے بعد عورت شوہر کے گھر میں ہی رہے گی, ایسے حقوق کے ساتھ رہے گی جس طرح کے پہلے نکاح میں تھی, ابھی نکاح میں قائم ہے یہ عدت کی مدت گزرنے تلک. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ طلاق ہونے کے بعد ہی ان کا گھر ہے, من بیوتہن, تم ان عورتوں کو ان کے گھروں سے مت نکالو, شوہر کا گھر اس کا گھر ہے, اس کا حق ہے, وہ اپنا گھر کہلائے گی, کہے گی. اور یہ بھی حکم دیا کہ اے عورت, اور یہ عورتیں بھی اپنی طرف سے نہ نکلیں, اللہ نے ان کا حق قرار دیا. لیکن کبھی کبھی ایسے مسائل پیدا ہو جائیں, تلخیاں کا مطلب ہے کہ کچھ ایسے مسائل بھی ہوئے ہوں گے, تو عورت کی طرف سے کوئی فحش چیز کا ارتکاب ہو جائے, یہ بدکاری کا, بلکہ وضاحت میں یہاں تک بھی ہے یا چوری وغیرہ اس قسم کی, تو ایسی صورت میں ان کو سزا کے طور پر گھر سے بے دخل کیا جا سکتا ہے, جس کا مطلب رہنے کے حق سے محروم, کھانے کے حق سے محروم, کپڑے کے حق سے محروم, سزا کے طور پر, ورنہ یہ پوری مدت گزارے گی. اور بیسیوں مسائل فقہ کے اندر اس آیت شریفہ کے تحت کئی شکلیں پیدا ہونے لگتی ہیں دشواری کی, تو ایسی صورت میں ان کو ملحوظ رکھ کر مجبوری کی جیسی کیفیتوں میں نکلنے کی کرنے کی اجازتوں کے مسائل ہیں, جس کے وضاحت تفصیل کی ضرورت نہیں, جب مسائل پیدا ہوتے ہیں تو اس کی تفصیل معلوم کر لینا. یہاں سرسری احکام, وہ تلک حدود اللہ, یہ احکام خداوندی اللہ کے مقرر کردہ حدود ہیں, اگر کوئی اس کو
इस हद को पार करेगा तो गोया वो अपने नफ्स पर जुल्म किया यानी गुनाहगार है, अल्लाह के गज़ब से बच नहीं पाएगा। उसका असर दुनिया की ज़िंदगी में होगा, आखिरत में होगा, इल्ला है कि अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाए। ला तदरी लअल्लाह युहदिसु बादा ज़ालिका अम्रा, इसमें यही इशारा दे दिया गया कि तलाक भी जब देते हो तो वो कैफियत इख्तियार करो जिसमें अगर वो मुद्दत के दौरान में अपनी इस हरकत के ऊपर पशेमानी हो, नदामत हो या मसला समझ में आ जाए, फिर उस रिश्ते को बाकी रखने की नौबत आए तो बाकी रखना तुम्हारे लिए आसानी हो जाए। तो लिहाजा जिसमें तलाक देने के बाद भी शौहर लौटा सकता है, रिश्ते को बाकी रखा जा सकता है, वो शक्लें जिस तलाक के अंदर मौजूद हैं जिसका नाम रजाई है, रुजू करने की वापस लौटाने की ज़िंदगी में जो सहूलत हो बस वो कैफियत अख्तियार करो, यानी एकदम से धड़ाके से कई तलाक ना दे दो, तीन तलाक ना दे दो, क्योंकि देने पर पड़ जाते हैं फिर पशेमानी के बाद लौटाने के लिए तुम्हारे लिए मसाइल पैदा हो जाएंगे, ये मसाइल होने ना पाए। तो लिहाजा तुमको पता नहीं जब दिन गुजरेंगे तो शायद अल्लाह ताला पैदा कर दे इसके बाद तुम्हारे लिए कोई एक नई बात, कोई नई कैफियत पैदा कर दे इस रिश्ते को बाकी रखने के लिए, तो उस तमाम चीज़ों को मलहूज रख कर अपने गुस्से का इजहार करते हुए उसमें भी शरई हदूद के अंदर पाबंद रहो, उसके पाबंदी के लिहाज से सिलसिले में आगे बढ़ो। इससे मुतालक आपका मुसलसल नहीं जब हो जाती है तो फिर उसके बाद मुद्दत गुजरने के करीब की शक्ल होगी या मुद्दत गुजर जाए, मुद्दत गुजरने की करीब की शक्ल में अगर इरादा तुम्हारा पलटता है तो क्या करना, अगर नहीं पूरी कर देकर ख़त्म करना चाहते हैं तो तुम क्या करना। मज़ीद इस सिलसिले को अगली आयत में बाकी रखना।